जैसे कि ये मैं आ गया हूँ पुल नंबर 1 पे। यह पुल भगवा कलर का हुआ है और सबसे पहले इसमें आवागमन चालू हो गया है। इतना स्पर्श आवाज आ रहा है, आप ये देख सकते हैं। पीपा नंबर पुल है जो कि बहुत ही ट्रेंडिंग चल रहा है हमारे यूट्यूब पे, हर सोशल मीडिया पे, कि पहली बार विश्व में, पहली बार हमारे प्रयागराज में लगने वाले 2026 के माघ मेले में जो पीपा पुल है वह भगवा रंग का है। पहली बार हुआ है ये चीज़ आपको कैसे लगा ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। 2026 का सबसे यूनिक पुल और यह सबसे महत्वपूर्ण पुल है।